हाँ उसको उसमें रख दो बाबू। तो चले हम लोग, गाड़ियाँ और गई हैं कंस्ट्रक्शन का सामान लाने के लिए। हाँ गई तो है। नाच रहा है क्या? हाँ। चलो जल्दी हम लोग निकलते हैं। कैसे चलेंगे? हाँ बाबू। इत्थे अरे क्या बात कर रहे हो, तो गोल गोल ही नचाएगा तो उससे हम लोग कैसे जाएंगे? हम इत्थे चले। तो बैडमिंटन खेलने वाला है। क्या मुझे उल्लू बना रहे हो बाबू? तुम भी गजब गजब बात करते हो। हमें दो। किससे चलेंगे? हाँ। चलो अच्छा, तो बैठ जाऊं मैं? हाँ। संभाल के चलाना। हाँ। तो जिस पर बैठा हूँ मैं, संभाल के चलाना। ठीक है। चलो देखता हूँ तुम्हारा दम कहाँ जा रहा है। अब बड़े संभाल के चलो भाई, बहुत तेज लग रही है। हम लोग पहुँचने वाले हैं क्या? अरे मेरा ट्रैक्टर तो यहाँ पर खड़ा है। उतर जाए बाबू अब। क्यों? अरे ये क्या बाबू, बड़े अच्छे अच्छे पौधे दिख रहे हैं। तूफान आया है क्या? चारों तरफ भी बहुत तेजी से उड़ भी रहे हैं। हाँ तूफान आया? हाँ, ये तेजी से हिल क्यों रहे हैं? अरे तूफान थोड़ी ना आया है। तो ये क्यों हिल रहे थे तेजी से? हवा बह रही है ना। अच्छा, तूफानी हवा है। मेरे दम पर। अरे ये क्या बाबू, ये तो तूफान ने तोड़ दिया है रास्ता। हाँ यहाँ से पीछे करो, पीछे। वापस जाएगा? हाँ। अच्छा ठीक है, वापस तो जा रहा है बाबू ये। हाँ पीछे करो, पीछे। और पीछे? हाँ। तो अब क्या करना होगा बाबू? हमें लोग कुछ आइडिया लगाना होगा। हाँ चलो आगे बढ़ो। चलो अच्छा, देखते हैं कि बाबू क्या बोलता है। हम लोग वर्ल्ड विलेज की गाड़ियों का पता लगाने चल रहे थे, रास्ता घूमा हुआ था। अरे बाबू ये देखो, वर्ल्ड विलेज की गाड़ियाँ तो यहाँ पर खड़ी हैं। चलो मेरा डम ट्रक। ओहो, ये वाली गीली मिट्टी को लोड करना है बाबू। हाँ। ये डम ट्रक तुम्हारा लेकर के चला जाएगा। हाँ ये देखो किसमें भरी है। हाँ हाँ, मिट्टी तो बहुत ज्यादा है। उठा के लोड करो फटाफट। तो ये गीली है ना? हाँ हाँ गीली। मैं तो नहाया हूँ। तुम नहाए हो तो तुम नहीं कर सकते? मैं करूँ? हाँ। चलो ठीक है, अच्छा मैं ही करता हूँ। बाबू बोल रहा नहाया है। देखो मैं मिट्टी को लोड कर रहा हूँ। ये मिट्टी चल रही है वहाँ पर ब्रिज बनाने के लिए। देखते हैं कि कैसे बनता है ब्रिज। अब तो हमें लग रहा है बाबू हो जाएगा। अरे यार, हाँ बस करूँ? क्या तुम भी पागलों जैसा काम करते हो? क्या पागलों जैसी बात कर रहे हैं? मैं तो बोल रहा हूँ इतनी मिट्टी तो हो जाएगा ना। हमें वो करना है अभी काम। क्या? ब्रिज बनाना है ना? हाँ और ना। चलो स्टार्ट करो जल्दी से। इतना भारी है कि चलो मेरे दम पर। मेरे पे चढ़ा रहा हूँ। चलो डम ट्रक। कर गया। और चढ़ाओ बाबू। अगला चक्का उसका उतार दो, रुक जाएगा। अगला चक्का उतारो। ओहो, थोड़ा सा और नहीं तो वापस आ जाएगा बाबू। और चढ़ाओ। हाँ वेरी गुड, रुक गया ना। अब क्या करें, हम लोग लकड़ियों को लाए। हाँ ये जो भारी है ना, हाँ यहाँ जो दो चिक्की है ना, हाँ। ये गिर जाएगी। नहीं गिरेगी, हमें वहाँ ब्रिज बनाना है। डम ट्रक को ही रहने दो, एक ट्रैक्टर स्टार्ट करो। चलो लकड़ियों को लेकर के आते हैं। ठीक है हाँ चल लेते हैं। चलो। ये ड्राइवर क्या हो गया? ड्राइवर क्या हो गया? ड्राइवर तो बैठा है, अपना हाथ क्यों उठाया है? ये तो हमारे भी समझ नहीं आ रहा है। क्यों हाथ उठाया है? लगता है खुजली हुई क्या? उसको लग रहा नहाया वाया नहीं है। नहीं। हाथ थोड़ा खुजली कर रहा है ना। अरे भाई आगे कर दो, आगे कर दो उसके हाथ को। अब ये मुंह पीछे करेगा और तोतन को क्या करेगा? हाँ, तोतन हाथ को में पकड़ेगा। हाँ यहाँ से ना, हाँ। लगा यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से वैसे करेगा। किधर लकड़ी किधर है बाबू? इधर। चलो हम लोग पहुंचने वाले हैं। रुक जाओ रुक जाओ, इसका टोचन निकालो बाबू। ठीक है। अरे यहाँ पे तो लकड़ियाँ लोड है। क्या हुआ, ट्रक बिगड़ गया है क्या? हाँ। लग रहा है बिगड़ गया ना। हाँ। इसीलिए नहीं ले जा पा रहा था ना। हाँ पापा। अब ट्रैक्टर टोचन करके लेकर चलेगा। हाँ पापा। चलो अच्छा ठीक है, तो इसको दूसरे रास्ते से ले चलना होगा ना। क्यों? क्योंकि एक तरफ डंप ट्रक मिट्टी लगा कर लोड किया है, तो इस लकड़ियों को दूसरे रास्ते से ले चलेंगे तभी ना।
ठीक है, मैं लगा दी। चलो ले चलो। देखो पेड़। ओहो, अब क्या होगा बाबू? क्या? अब बताओ कैसे काम चालू होगा? दोनों तरफ तो गाड़ियां आके फंस गई। इस ट्रैक्टर को यहाँ से धीरे धीरे कुदा दो नीचे। क्यों? उसको कुदा दो, डम ट्रक को नजदीक ला देते हैं क्योंकि उस पे लकड़ियां लोड है ना? इसे पीछे कर दें। पीछे कर दोगे तो फिर क्या होगा? पीछे ही करके देखो। हाँ, थोड़ा सा पीछे करो, लेकिन पूरा पीछे चले जाएगा। ब्रेक उसका काम करेगा? हाँ, ब्रेक कैसे काम करेगा? तो मैं वापस लाता हूँ। चलो पीछे करो तब। ओहो, चला गया वहां पे तेजी से। वापस? हाँ, उसके पीछे में वापस लाओ। हाँ, रुक दो। क्या हुआ बताओ? वो टकरा गया। आगे ब्रेक लगा दो ना, किसी कंकड़ का वो लगा करके आगे कर लो थोड़ा से। ठीक है, तो करो। ये तो फंस गए। फंस गए दोनों। चलो तो मैं क्या सोच रहा हूँ ना, इसको थोड़ा आगे करो, थोड़ा और आगे करो। हाँ, यहाँ पर, यहाँ कुछ लगाओ इसके आगे, कुछ लगा दो ना तो रुक जाएगा। कोई लकड़ी या पत्थर वहां दो, तुम्हारे पैर के सामने है। हाँ, वो पत्थर ला के लगा दो तो रुक जाएगा। यहाँ ब्रेक लगाओ पत्थर का। आगे लगाओ बाबू, पीछे नहीं, आगे। अरे ढकेल देगा। रुका। ट्रैक्टर को भी हम पीछे कर लेते हैं। वाह, वो तो जाकर लड़ गया। इसका टोचन हम जरा निकालते हैं और इसके बाद तो फिर किधर है बाबू? टोचन निकालो तो इसका। निकल गया बाबू। चलो मैं इसको आगे साइड में करता हूँ। चलो ट्रैक्टर, चलो इसको रिवर्स करके ले चलो। तो इसको भी रिवर्स करके ले चलो। हाँ, लकड़ी का क्या हाल होता है? इसके आगे भी ब्रेकर लगा दो, थोड़ा सा आगे करके बाबू। किसी मिट्टी का जुगाड़ लगा दो, कंकड़ उंकड़ का। ब्रेक का काम किए बाबू। थोड़ा आगे बढ़ाओ और डम ट्रक को आगे बढ़ाओ और आगे ले जाओ, थोड़ा और आगे और आगे, और बस बस, चलेगा चलेगा। अब हम लोग मिट्टियों को निकाल के रखते हैं ना। मैं तो नहाया था। हाँ, नहाया था तो ये देखो यहाँ पर हमने मिट्टियों को रख दिया है ना, अच्छे तरीके से रखा गया। अब हमें क्या करना है? दूसरे साइड में मिट्टी रखना है। देखो, इस मिट्टी को मैं उठाता हूँ, इसको भी इधर ऐसे कर देता हूँ ना। मिट्टी लगाओ बस। अब लकड़ियों को बैठाना होगा ना। हाँ, तो लकड़ियों, हाँ, लकड़ियों का गट्ठा ढीला करो। ये तो निकल जाएंगी। निकल जाएंगी? हाँ, ब्रिज कैसे बनाएंगे? हाँ, तो ऐसे ही लगाओ, सीधा सीधा लकड़ियों को बैठाओ। वेरी गुड, वैसे वैसे बैठाओ बाबू, फटाफट बैठाओ तो हमारा ब्रिज तैयार हो जाएगा। ऐसे बैठाते हैं। ठीक है, वैसे ही बैठा लो, मिट्टी हिलने नहीं देगी ना। वाह, यहाँ पर क्या है? बहुत बढ़िया तरीका से बैठा है ना। ठीक है बाबू, फटाफट बैठाओ तो। बाबू, गट्ठर खुल गया? हाँ पापा। हाँ, तो बैठाओ फटाक से। ठीक है, थोड़ा थोड़ा गलत हो जाता है। चलो, गलत हो जाता तो सही भी तो हो जाएगा ना। हाँ, ये तुम जो है व्हाइट कलर का पौधा किधर तो उगे उगे थे? हाँ। कहाँ, जंगल से लाए? नहीं, ये तो बीज से उगा है। अच्छा अच्छा, बारिश हुई नहीं थी। अच्छा, बारिश हुई थी इसीलिए। हमने बीज लगाया था और उग गया। अच्छा, बीज लगाए थे? हाँ। बीज कहाँ से लाए थे? हाँ, चाइना। चाइना से लाए थे? हाँ। अच्छा, मुझे लगा कि वर्ल्ड विलेज में लाए थे। चलो फटाफट करो करो, बनाना है और हमें वर्ल्ड विलेज में सभी गाड़ियों को लेकर पहुँचना है। कंस्ट्रक्शन का भी तो काम वहाँ करना है। कौन सा? अरे नया घर भी तो बनाना है ना वर्ल्ड विलेज में। हाँ, तो गाड़ियाँ सब जाएंगी कम, उधर जेसीबी भी रुकी है, सुपर बाइक भी है, ट्रैक्टर भी है। तो तब तक ये ब्रिज का काम आ गया है बीच में। हो रहा है बाबू, बन रहा है बाबू। हाँ पापा। अच्छा तरीका से बन रहा है ना। देखो। हाँ, एक आध और उधर लगा दो, सब चौड़ाई बराबर आ जाएगी ना।
हाँ उधर भी एक लगा दो तो पूरा एकदम ब्रिज चौड़ा हो जाएगा ना। हाँ गाड़ियाँ प्यार से चली जाएंगी ना। हाँ पापा। उधर अभी लगाने की जगह है। हाँ एक लकड़ी और आएगा बाबू यहाँ से यहाँ तक का। एक लकड़ी और लगाओ। पतली वाली। चलो पतली लगा दो, तुम्हारा मन कर रहा है पतली लगा दो, मोटी लगा दो, जो मन करे वो लगा दो। इतनी लंबी है। हाँ हाँ मजबूत भी है ना। लगता है यहाँ पे भी लगेगा। वहाँ पर भी लगेगा। हाँ लगता है थोड़ा सा पड़ेगा। हाँ अब थोड़ा थोड़ा मिट्टी लगा दें इस पे। हाँ लगा तो देते हैं। मिट्टी लगा दें तो हिलने नहीं देगा ना। हाँ पत्थर हटा देंगे ना क्या। रुक जाओ काम हो जाए तो बाबू इसको हटा देना है। कैसे डालेंगे वो। आराम से निकल जाएंगे सब। मैं वहाँ से डंडा को पीठ में भागूंगा लेकर। यार अब ठीक तरीका लग रहा है। हाँ क्या वो तूफान बहुत। यहाँ जो थुकी थुकी है ना वो मेरे सर पे गिर गई है। यहाँ हाँ। देखो बाबू ये तो बन गया ना। इधर भी लगाना पड़ेगा। थोड़ा थोड़ा इधर भी लगा देना। हाँ सही है। अब सही है ना। हाँ गाड़ियाँ पर कैसे जाएंगी। हाँ गाड़ियाँ ब्रिज से कैसे जाएंगे ऊबर खाबर। चली जाएंगी। एक लकड़ी यहाँ जरूरत थी बाबू। तो एक और यहाँ लगा देते हैं देखो। हाँ पत्ते वाली है ना। अब तो सही है ना। इस पर से गाड़ियाँ बड़े प्यार से चली जाएंगी बाबू। इस पर से। हाँ हाँ चलो अब इसको आगे निकालो डम ट्रक को। हमारा ब्रिज बन करके देखो तैयार हो गया प्यारा सा वर्ल्ड ब्रिज। किसका। चलो उसी को हटा दो दिखाओ। ब्रेकर हटाओ बाबू। हाँ हटाओ। ठीक है राजा मैं हटा रहा हूँ। हाँ हाँ वो और पलटी खा गया। हाँ चलो मैं इसका हटा रहा हूँ टोटल। हाँ यहाँ पर डालने पे। देखो यहाँ पर ओवर खावर है ना। हाँ यहाँ हाँ फिर भी ये चला जाएगा। हाँ कीचड़ में पड़ गया। हाँ चलो ब्रेक मारो। हाँ ब्रेक मार दिया ना। चलो चुप रहो भाई। ये व्हीली मारते हुए चल रहा है ना। हाँ सुपर बाइक जा रहा है बाबू। हाँ ये देखो कैसे जा रहा है ना। व्हीली मारते हुए ना। हाँ तो बड़े। चलो जेसीबी जल्दी जल्दी। ब्रेक मार लेना। हाँ ये किस तरफ जा रहा है। अरे भाई उसको भी चढ़ाओ। बोलो इधर से निकलना है। इधर से निकलना है। चलो मेरा ट्रैक्टर। हेलो मेरे ट्रैक्टर। कैसे ब्रेक मारे। हाँ जेसीबी में लगा करके थोड़ा आगे ट्रैक्टर को बढ़ा दो बाबू। हाँ जेसीबी उसमें लगा दो हैंडल में रोक लेगी जेसीबी। ओ नहीं रोक पा रही है। नहीं रोक लगी। हाँ हाँ रोक ली। वाकई जेसीबी तुम्हारी पावरफुल है ना। हाँ पावरफुल है। अरे कैसे चल रहा है बाबू। ये पेन दिखाता है कैसे इसे लगाऊं। हाँ हाँ उसी आइडिया से लगा दो। ट्रॉली कमाल कर दिया ना। ग्रीन कलर वाला डम ट्रक वहाँ पर है। वो कैसे रुकेगा। उसका टोकन लगा करके बाबू। हाँ ये और ये देखो सब आ गया। सब बल्ले बल्ले हो गया है। यार सब मेहनत बेकार हो गया ना। हाँ ट्रैक्टर ने तो ठीक ही काम किया था। हाँ ये क्या हो गया था। जेसीबी ने ठीक ही किया था। लोड ज्यादा हो गया तुम्हारा ना उधर। इधर ट्रैक्टर का टोचन घींचे ना इसीलिए। ये लो कर लो बात। पीछे कैसे ना पापा। हाँ बाबू रुको मैं पकड़ता हूँ कुछ आइडिया। पीछे टोचन लगा देते ना। ये भाग रहा है बहुत तेजी से ना। हाँ यहाँ पर उसको लगा दो। हाँ उसको लगा दो। सटा के लगाओ। सटा करके टोचन लगा रहे हो उसमें रोकने के लिए। हाँ पापा।
ठीक है ठीक है। अब क्या करें? ट्रैक्टर को ब्रेक लगा दो, वहां से इस ट्रॉली से लकड़ी निकाल के ना इसके चक्के के बीच लगा दो, नहीं जाने देंगे। एक लकड़ी लगाओ उसे। मोटी की? हाँ हाँ, मोटी सी लकड़ी निकालो एक। ये मोटी है कि पतली? हाँ हाँ, वही लगाओ इसके चक्के के पीछे ऐसे ऐसे। इसमें? हाँ, ट्रैक्टर के पीछे वाले चक्के के पास बाबू। इधर इधर साइड से। हाँ, सटा के लगाओ। और लगाओ, पकड़े रहो, छोड़ दो मत छुओ। देखे आइडिया? काम कर गया ना? हाँ, यहाँ पर गायब गए। चलो, जहाँ उतना गैस होता रहता है। अभी सब गाड़ियाँ ओल्ड विलेज के लिए चली जा रही है। हमारा कंस्ट्रक्शन का भी काम हो गया। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक बाय बाय।